Hi everyone, welcome to Super Kalam. I am your mentor Arpita Sharma and we are starting with environment ecology today. Environment ecology is in itself a very key topic or key subject when it comes to the prelims examination. आजकल अगर आप देखेंगे साइंस एंड टेक एनवायरमेंट इकोलॉजी यहीं से क्वेश्चंस ज़्यादा उठाकर पूछे जा रहे हैं. व्हाई? बिकॉज इंडियन फॉरेस्ट सर्विस एग्जाम इज ऑल्सो मर्ज्ड ना विद योर प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन. दैट इज द ओनली रीजन. प्लस दीज डेज देर हैव बीन मेनी कन्वेंशंस, मेनी मीटिंग्स, मेनी प्रोटोकॉल्स, मेनी वेटलैंड्स विच हैव बीन इन न्यूज. न्यू वेटलैंड्स हैव बीन एडेड, जो हमने पहले भी पढ़ा है. न्यू स्पीशीज आर गेटिंग डिस्कवर्ड. And which is why environment ecology becomes of becomes very very important and significant for your prelims at least. Current affairs का जो weightage है prelims में वो बहुत ज़्यादा है. और current affairs से ना static बहुत निकाला जाता है. When environment ecology is so heavily in news, so it is our duty to cover environment ecology and make it a priority. Today we are going to understand some of the very important current affairs, some of the very important articles which have been in news in environment ecology. We have already covered species in news. We have already covered wetlands in the news. The links are given in the description box below this video. अब हमारा final stage बचा है environment ecology का, जिसमें हम कुछ important articles भी पढ़ेंगे, जो हम daily भी cover करते हैं daily news analysis में. But there are some things that you might have missed out on. And after this class, I'll be giving you a homework. The homework link is also given in the description box of this video. Just नीचे comment section में भी homework दिया है, but Telegram पर भी मैं आपको homework दूंगी. अब आपकी एक duty बनती है. I am covering all the current affairs, all the static parts of environment ecology, of every other subject. But your duty is to complete and finish the homework. And after that, you have to tell me your scores in the comment section. देखो, we are accountability partners of each other, right? That means I am also preparing for this exam, you are also preparing for this exam. I am also learning, you are also learning. I am also solving questions, trust me I am. You guys are also solving questions. अब बताएं किसको कि हम इतनी प्रैक्टिस कर रहे हैं, इतनी पढ़ाई कर रहे हैं, एक दूसरे को ही तो बताएंगे. When I am so transparent about my learnings and my homework with all of you, you guys also have to be transparent. So for that, you have to tell me your scores in the comment section after this class. Promise? I also promise that I'll be sharing my scores as well. Chalo, let's get started. Shuru karte hain aaj ka session. And do make sure that you have your own registers, pen, your water bottle and your confident smile. So we are starting with a very important article first. GS paper 3 se related hai. Supreme Court has finally said that forests are national assets. When we say forests are national assets, why Supreme Court first of all took this decision, why Supreme Court passed this statement at the first place? Very simple. So there was a state of Telangana, which filed a complaint, which filed an appeal, not complaint, we can say appeal, against the High Court's order. What High Court did? High Court allotted a forest land to a private individual, and state of Telangana said ki this is not something that should be done. When we are allotting a forest land to a private individual, you need to first consult the government. Plus, this is not the right step, hai na? Kisi private individual ko forest land allot karna. Forest are something which, because of which we are surviving. Agar forest na ho na, hum bahut for granted lete hai environment ko. If there are no forests, we won't be able to survive for even a week. And here you are allocating to a private individual without stating any specific reason, hai na? This is wrong. Forest national asset है. आप उसको ऐसे कैसे किसी private individual को allocate कर सकते हो? So here Supreme Court has finally made this decision कि forest are very crucial assets to the nature and to the nation because they signify the nation's financial wealth. जितनी ज़्यादा ecosystem हमारा अच्छा protective conserved रहेगा, उतना ज़्यादा prosperity हम लोग करेंगे, right? हमारी financial wealth is also dependent on forest only. There are so many resources we are taking out of forest. Right now here another important point that the state forest officials, the Telangana state forest officials, what they did, they also criticized High Court's order. They said ki compensation milna chahiye iske liye, to ye order to bahut hi kharab hai. Supreme Court also cited conservative estimate of $5 per ton of carbon dioxide which is logged in forest. Theek hai, that signifies the improving or increasing value of forest when we see. प्लस सुप्रीम कोर्ट की जो जजमेंट है, इसने किस चीज पे फोकस किया है? इट हैज फोकस्ड ऑन द मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल ऑफ फॉरेस्ट. व्हाट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल ऑफ फॉरेस्ट? मिटिगेटिंग क्लाइमेट चेंज.
mitigating climate change, right? Because they act as a sink for carbon dioxide, okay? So it contributes significantly in improving the health of the nation as well, okay? So that is why this was an important article. Finally, up to Supreme Court ne bhi a statement pass kar diya hai. There can be essays, there can be GS paper 3 means question on forest as national asset, okay? Chalo, let's move ahead, aage badhte hain. A very important day. Abhi yaad hai, recently in the DNA class, I will not repeat, that is why I am not repeating, because in the morning class, we've already studied about Earth Hour, we have studied about Earth, Overshoot Day, etc. Plastic Overshoot Day ke baare mein bhi humne padha hai. Do you know that today in the DPQ, na, there was a question also on Earth Hour. I'll show you that question. Main wo question aapko dikhati hun, so that you can see ki सुपर कलाम इज ऑल्सो वेरी स्मार्ट. डेली करंट अफेयर से क्वेश्चन आ रहे हैं सुपर कलाम के द्वारा. तो यहाँ पर हम देखेंगे वेयर वॉज द क्वेश्चन आस्क्ड. यस, दिस वॉज द क्वेश्चन. कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स ऑन अर्थ आवर. इट्स अ ग्लोबल ग्रास रूट्स मूवमेंट यूनाइटिंग पीपल टू टेक एक्शन ऑन एनवायरमेंटल इशूज एंड प्रोटेक्ट द प्लानेट. करेक्ट. It is organized by World Wildlife Fund. Absolutely correct. आपको याद है 8:30 to 9:30 PM once in a year there comes a time when entire world switches off their electricity. That hour is known as the Earth Hour to conserve electricity, right? तो question DPQs के रोज solve करने हैं because ये questions important है prelim के लिए. Now let's go to plastic overshoot day. देखो overshoot मतलब क्या होता है? जरूरत से ज़्यादा. When something exceeds. So basically, Plastic Overshoot Day is the day wherein we basically we it marks the day when we are aware that amount of plastic waste which is generated from single-use packaging, from textile sectors, households, etc. It is finally exceeding world's capacity to manage it. It's a very dangerous day. This day makes us aware. ये एक alert की तरह आता है दिन जहाँ पर हमें समझ आता है, हमें पता चलता है कि जितना हम generate कर रहे हैं ना plastic waste, उतनी अपनी capacity नहीं है manage करने की. It is exceeding, the generation of plastic waste is exceeding the capacity to manage it. Because of this, it leads to environmental pollution. जैसे कि single use plastic के ऊपर 2016 में भी question आया था. Single use means when you can use it only once. It leads to marine pollution also. And you must have heard about that article कि microplastics are found in human gut as well. अब तो human gut में भी microplastics पाए जा रहे हैं. Now here, when we talk about plastic overshoot day, पहली बात तो ये plastics अभी भी usage में क्यों हैं? Why are these plastics being currently used? Because of insulation property, electrical or thermal purpose के लिए important है. Circuits में भी आप देखोगे. Water conservation, irrigation के लिए जो pipes होती हैं उसमें plastic use किया जाता है inner lining के लिए. Medical appliances like syringe में use किया जाता है. Artificial joints लगाए जाते हैं उसमें भी plastic का usage होता है. So again, plastic is being used, but correct disposal जो है वो नहीं हो रहा है, because of which it is leading to earth plastic overshoot day and environmental pollution. Okay? तो यहाँ पर मैं आपको एक छोटा सा होमवर्क देना चाहूंगी. द होमवर्क इज दैट यू हैव टू टेल मी इन द कमेंट सेक्शन आफ्टर दिस क्लास कि व्हाई प्लास्टिक ओवरशूट डे इज इंपॉर्टेंट. पहली बात तो ये कि क्यों इंपॉर्टेंट है, जरूरी क्यों है इसको जानना इस दिन के बारे में. एंड यू हैव टू राइट इन वन लाइन. सेकेंड क्वेश्चन इज कि व्हाट आर द हार्मफुल इंपैक्ट ऑफ प्लास्टिक ऑन द मरीन लाइफ, एक्वेटिक लाइफ एंड ह्यूमन लाइफ. तो मरीन लाइफ के ऊपर क्या इसके इफेक्ट्स होते हैं और ह्यूमन लाइफ के ऊपर क्या इफेक्ट होते हैं, ये दो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे ऑफ द यूसेज ऑफ प्लास्टिक. ओके, नेक्स्ट क्लास में द स्टूडेंट हु विल टेल मी द करेक्ट आंसर, हिज और हर नेम वुड बी अनाउंस्ड इन द नेक्स्ट क्लास. ठीक है, ओके. नाउ द नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल अबाउट द इको सेंसिटिव जोन. व्हाई इट वॉज इन न्यूज, बिकॉज ऑफ दचिगम नेशनल पार्क. दचिगम नेशनल पार्क को इको सेंसिटिव जोन के तौर पे दे आर अनाउंसिंग इट. वेयर इज इट लोकेटेड, जम्मू एंड कश्मीर में लोकेटेड है. कहाँ पर? जाबरवन माउंटेन रेंज के पास. एंड हांगुल और कश्मीर स्टैग इज फाउंड ओवर हियर. बोथ हांगुल एंड कश्मीर स्टैग एंड दचिगम नेशनल पार्क वी स्टडीड इन द DNA क्लास ऑल्सो, है ना. हमने इसके ऊपर DPQs भी सॉल्व किए हैं. Now, when we talk about eco-sensitive zone, sensitive ka matlab something which is fragile, hai na? So these are eco-fragile zones also, and they fall within the 10 kilometer area of any protected park, national park or wildlife sanctuary. Jaise maan lo ye national park hai, iske 10 kilometer ke antargat jo area hai, wo hamara ho jayega eco-sensitive zone or eco-fragile zone. So it is protected under the Environmental Protection Act 1986. So basically, यहाँ पर population रह रही है. Here you guys are living.
and this is the eco-sensitive zone. So the transition from a high protected area to lesser protected area is known as eco-sensitive zone. ठीक है, यहां तक पॉइंट क्लियर हो गया? आप हाई प्रोटेक्टेड एरिया से ट्रांजिशन ही तो कर रहे हो ना लेस प्रोटेक्टेड एरिया में, तो वो जो जोन है जिसके थ्रू यू आर ट्रांजिशनिंग इज नोन एज इको सेंसिटिव जोन. सो बेसिकली इट इज ऑल्सो कंसिडर्ड एज द शॉक एब्जॉर्बर फॉर प्रोटेक्टेड एरिया. इट एक्ट एज अ बाउंड्री ना, तो ये शॉक एब्जॉर्बर है फॉर द प्रोटेक्टेड एरिया. ओके, ऑल राइट, आगे बढ़ते हैं. नाउ अनदर वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल, इंडियन फॉरेस्ट एंड वुड सर्टिफिकेशन स्कीम. अब ये दिस स्कीम हैज़ बीन यू नो बेसिकली लॉन्च्ड बाय दी MOEFCC, मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज. इन्होंने इस स्कीम को लॉन्च किया है. बेसिकली इट गिव्स यू थ्री पार्टी सर्टिफिकेशन. ठीक है, वॉलंट्री थर्ड पार्टी सर्टिफिकेशन आपको दिया जाता है. कौन कौन सी सर्टिफिकेशन है? मैनेजमेंट ऑफ फॉरेस्ट सर्टिफिकेशन, ट्रीज ऑफ फॉरेस्ट मैनेजमेंट सर्टिफिकेशन, चेन ऑफ कस्टडी सर्टिफिकेशन. फॉरेस्ट को कैसे मैनेज किया जाए, ट्रीज जंगल जो पेड़ है फॉरेस्ट के उनको कैसे मैनेज किया जाए, कस्टडी ऑफ फॉरेस्ट उनको भी मैनेज किया जाएगा इस सर्टिफिकेशन स्कीम के अंदर. And it is applicable to across the nation, forest areas में, tree outside forest plantation के बाहर जो trees हैं उनको भी protect किया जाता है under the certification scheme. ठीक है, तो इस scheme के, इस certification के होते हुए आप लोग इन तीन areas को protect कर सकते हो. You can manage these three areas. Okay? And it is based on the Indian Forest Management Standard. अब ये जो Indian Forest Management Standard है ना, जिसके basis पे ये certification आपको दिया जाता है, इट इज अ पार्ट ऑफ द नेशनल वर्किंग प्लान कोड ऑफ गवर्नमेंट. अभी लास्ट ईयर नेशनल वर्किंग प्लान कोड गवर्नमेंट लॉन्च्ड. व्हाट इज दिस प्लान? बेसिकली इट विल प्रोवाइड सोशल, इकोनॉमिक, कल्चरल, स्पिरिचुअल बेनिफिट्स फ्रॉम द फॉरेस्ट टू द पब्लिक एट लार्ज. अब फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करोगे तभी तो कल्चरल बेनिफिट मिलेगा हमें. इफ यू आर प्रोटेक्टिंग द फॉरेस्ट ओनली, देन स्पिरिचुअल बेनिफिट यू विल गेट, इकोनॉमिक बेनिफिट यू विल गेट, है ना? सो अल्टीमेटली इट इज अबाउट द प्रोटेक्शन ऑफ फॉरेस्ट ओनली. दैट इज व्हाई सर्टिफिकेशंस आर बीइंग गिवन in this particular scheme. If you have the certification, you will be a part of the management of these areas. Okay? So, ye hai hamara next important article. Ab aa jata hai coral reef breakthrough. Uske baad na hum bahut important wetlands padhne wale hain jo news mein hai. To isliye class ko end tak dekhna hai, theek hai? Coral reef breakthrough ki jab hum baat karte hain na, ye ek basically activity hai jo launch ki gayi hai इंटरनेशनल कोरल रीफ इनिशिएटिव ने, ग्लोबल फंड फॉर कोरल रीफ्स के साथ मिलकर ये एक्टिविटी प्लान की है. और आपको पता है कौन सा ऐसा नेशन है जिसका लार्जेस्ट कोरल रीफ का एरिया पाया जाता है पूरे विश्व में? इट इज इंडोनेशिया. नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट कोरल रीफ ब्रेक थ्रू, इट इज बेसिकली प्रोटेक्शन एंड मैनेजमेंट ऑफ कोरल रीफ, राइट? बट वॉट एग्जैक्टली आर कोरल रीफ्स, होते क्या है? देखो, हर एक कोरल को ना पॉलिप बोला जाता है, और बहुत सारे जब पॉलिप्स मिलते हैं तो कोरल रीफ्स बनते हैं. बेसिकली ये कार्बोनेट स्ट्रक्चर्स हैं, एंड कोरल रीफ्स आर मरीन इनवर्टिब्रेट एनिमल्स. ओके, इनके जो एक्सोस्केलेटन है ना वो किससे बना होता है? कैल्सियम कार्बोनेट से बना होता है. ठीक है, तो ये हमारे इकोनॉमिक लिए भी कोरल रीफ्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. दैट इज वाई दिस ब्रेक थ्रू प्रोग्राम हैज बीन लॉन्च टू प्रोटेक्ट देम. देर आर डिफरेंट काइंड ऑफ कोरल, जैसे अटोल पाया जाता है लक्षद्वीप आइलैंड में, आपने देखा होगा अटोल रीफ, फ्रिंजिंग रीफ, बैरियर रीफ. फ्रिंजिंग रीफ सबसे ज्यादा है, यहाँ पर सीवुड जो है डायरेक्टली शोर से ही आपको मिल जाएगा. ठीक है, नाउ इट ग्रोज सीवर्ड, बेसिकली यू कैन डायरेक्टली गेट देम फ्रॉम द शोर एरिया. अटोल रीफ के लिए तो यू विल हैव टू यू नो डाइव डीप डाउन इन टू द ओशन. इंडिया में कोरल रीफ्स कहाँ कहाँ मिलते हैं? गल्फ ऑफ कच्छ के आसपास मिलेंगे, लक्षद्वीप आइलैंड्स, अंडमान निकोबार आइलैंड, गल्फ ऑफ मिन्नार में आपको कोरल रीफ्स देखने को मिलते हैं इन इंडिया. ओके, नाउ कमिंग ऑन टू द मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल फॉर टुडे. इसका तो मैं वेट कर रही थी एंड तक. All these wetlands have been in news. ये सारे wetlands हैं, by the way, जो news में रहे हैं. ठीक है, तो इनको आज हम पढ़ने वाले हैं एक एक करके. When we talk about the first important wetland, which is the Vembanad coal wetland, सबसे पहले इसी की बात करने वाले हैं हम. ठीक है, first of all, Vembanad coal, you know, the wetland, where is it? It is also known as, write it down, pink bloom. इसको पिंक ब्लूम भी बोलते हैं. Why? Because of the massive flowering which is found over here. बहुत फूल, बहुत फौना है यहाँ पर. ठीक है, massive flowering which is found over here. Now it is under threat. ये right now climate change की वजह से threat में है. केरला में ये पाया जाता है. And here there is, write it down, the largest brackish lake also. Okay, ये भी important हो जाता है. It is fed by, write it down, it is fed by 10 rivers.
ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आपका पाम्बे रिवर हो गई, ठीक है, कुटनाड हो गई रिवर, तो ये 10 रिवर्स से बनकर एक वेटलैंड का एरिया बना है। नाउ कमिंग ऑन टू द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वेटलैंड विच इज द भोज वेटलैंड। अब ये भी इंपॉर्टेंट है, मध्य प्रदेश में है भोज वेटलैंड, है ना। वॉट एग्जैक्टली इज भोज वेटलैंड? बेसिकली एनजीटी ने क्या किया है, एनजीटी हैज बैंड, इट हैज बैंड द ऑपरेशन ऑफ द क्रूज, द ऑपरेशन ऑफ क्रूज बोट्स, ठीक है, वेयर इन द भोज वेटलैंड। भोज वेटलैंड में अभी क्रूज बोट्स को चलाना मना है, ठीक है। अनदर इंपॉर्टेंट पॉइंट इज कि कहाँ पर है ये वेटलैंड, भोपाल में है, मध्य प्रदेश में भोपाल में, और इसको रामसर साइट भी माना गया है। इट हैज बीन एक्नोलेज्ड एज ए रामसर साइट व्हेन इन 2017। अगेन दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब आ जाता है दाल लेक। दाल लेक कहाँ है, जम्मू एंड कश्मीर में है। सो बेसिकली ये न्यूज में क्यों था, व्हाइट वॉज इन न्यूज बिकॉज डेड फिशेज वर फाउंड ओवर हेयर, ठीक है, दाल लेक में। वाई? बिकॉज ऑफ टेम्परेचर वेरिएशन, क्लाइमेट चेंज तो हो ही रहा है, ठीक है। एंड वेयर इज इट फाउंड? इट इज फाउंड इन श्रीनगर, ठीक है। इसको श्रीनगर का जूल भी बोला जाता है, ठीक है, ये भी एक इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है जो याद रखना है। एंड वाई द डेड फिशेज वर फाउंड ओवर हियर? बिकॉज ऑफ द फ्लड स्पिलेज फ्रॉम द झेलम रिवर। ओके, यहां तक पॉइंट क्लियर हो गया। यहां पर फ्लोटिंग गार्डन्स भी पाए जाते हैं जिनको रीड बोलते हैं, फ्लोटिंग गार्डन्स, ठीक है, तो इसलिए ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो वी हैव स्टडीड अबाउट दाल लेक ऑल्सो। यहां तक सबको पॉइंट क्लियर हो गया। अब बात आती है पुलिकट लेक की। वेयर इज इट? ऑब्वियसली आंध्र प्रदेश में है पुलिकट लेक, ठीक है। अब यहाँ पुलिकट लेक के बारे में एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, देर इज अ बैरियर आइलैंड ओवर हियर, ठीक है। बैरियर आइलैंड जो क्या करता है, इट सेपरेट्स इट फ्रॉम बे ऑफ बंगाल, ठीक है। यहाँ पर सेकेंड लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लेक या लगून पाया जाता है, ठीक है। अनदर इंपॉर्टेंट पॉइंट ओवर हियर, यहाँ पर ना फ्लेमिंगो पाई गई थी इसलिए ये न्यूज में था। फ्लेमिंगो कौन है? फ्लेमिंगो बेसिकली इज नियर थ्रेटेंड बर्ड, माइग्रेटरी बर्ड, ठीक है। इट वॉज फाउंड ओवर हियर, नियर थ्रेटेंड माइग्रेटरी बर्ड IUCN का स्टेटस मिला है, एंड इट वॉज फाउंड ओवर हियर, एंड दैट इज वाई इट वॉज इन न्यूज, इसीलिए ये न्यूज में था। सुंदरबंस वेस्ट बंगाल में पाए जाते हैं, क्यों क्यों ये न्यूज में है? बिकॉज वी नो मैंग्रोव्स यहाँ पर पाए जाते हैं। मैंग्रोव्स आर बेसिकली दी फ्लड कंट्रोलर्स, है ना, आपको पता है ना मैंग्रोव्स क्या करते हैं, वाटर के बहाव को कंट्रोल करते हैं, फ्लड कंट्रोलर्स माने जाते हैं मैंग्रोव्स। एंड देन वी हैव द कोलेरू लेक। अब यहाँ पर आपको पढ़ना है कि कोलेरू लेक न्यूज में क्यों रहा है। जब हम कोलेरू लेक की बात करते हैं ना, इट इज कंसिडर्ड एज द लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक इन इंडिया, एंड इट इज कनेक्टेड विद द कृष्णा वाटर सिस्टम एंड द गोदावरी वाटर सिस्टम, और ये एक रामसर साइट भी है, इट इज ऑल्सो अ रामसर साइट, ठीक है। नाउ वाई इट वॉज इन न्यूज? बिकॉज कोलेरू लेक में कवर एक बेसिकली यू नो यहाँ पर क्या पाया जाता है कोलेरू लेक में, एक लैंड यूज के पर्पस के लिए इसको यूज किया जाता है, क्योंकि इसकी जो लैंड है बहुत फर्टाइल है, ठीक है। बेसिकली यहाँ पर क्या हो रहा है कि सम ऑफ द प्राइवेट इंडिविजुअल्स आर यूजिंग द लैंड नियर दिस वेटलैंड फॉर देयर ओन प्राइवेट पर्पसेस विच इज नॉट अलाउड। इट इज अ रामसर साइट, ये एक फ्रेश वाटर लेक है, प्रोटेक्टेड एरिया है, वेयर यू आर यू नो इफ यू आर यूजिंग लैंड एरिया ऑफ कोलेरू लेक फॉर योर ओन पर्पस, फॉर इंडस्ट्रियल पर्पस, दैट इज नॉट गोइंग टू बी वर्किंग आउट। वाई? बिकॉज ये प्रोटेक्टेड एरिया है, प्रोटेक्टेड एरिया में गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट हो जाता है, ठीक है। यहां तक पॉइंट क्लियर हो गया। ऑल राइट, नाउ कमिंग टूवर्ड्स द नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट लेक विच इज दी कवर लेक इन बिहार। कवर लेक बेसिकली इज अंडर थ्रेट ऑफ रनिंग ड्राई, इसके सूखने के आसार भर रहे हैं, और ये एक फ्रेश वाटर नेचुरल वेटलैंड है, फ्रेश वाटर नेचुरल वेटलैंड। अनदर इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहाँ पर ऑक्सबो लेक पाई जाती है, और इसको रामसर साइट भी घोषित किया गया था 2020 में, सो इट इज अ रीसेंट वन। देर इज अ थ्रेट बिकॉज ऑफ क्लाइमेट चेंज, इट इज गोइंग टू रन ड्राई,
Okay, that is why it was in news. And then we have another very important lake. एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक है, डीप पोर बील लेक. ठीक है, डिपोर बील लेक. बेसिकली असम गवर्नमेंट क्या कर रही है, यहाँ पर वाटर स्पोर्ट की एक्टिविटीज लॉन्च करने की बात कर रही है. इट हैज अ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ऑल्सो, ये एक रामसर साइट भी है एंड ये एक इम्पॉर्टेंट बर्ड एरिया भी है. यहाँ पर वाइट आइड पोचार्ड, ठीक है, ऐसी माइग्रेटरी बर्ड्स पाई जाती हैं. तो यहाँ पर वाटर स्पोर्ट्स अरेंज करने की बात असम कर रही है, दैट इज व्हाई इट वाज इन न्यूज. एंड अनदर इम्पॉर्टेंट पॉइंट इज कि इट इज अ परमानेंट फ्रेश वाटर लेक. ओके, लार्जेस्ट बील भी कहा जाता है, बील मतलब लेक. ओके, दैट इज व्हाई इट वाज इन न्यूज. So, these were the most important wetlands which were in news. ये है कुछ 6, 7, 8 important wetlands. वैसे तो हमने सारे wetlands अपनी पढ़े हुए हैं already classes में, but ये कुछ और important extra wetlands मुझे मिले जिनको आपको जानना ज़रूरी है. Okay? So, this was our class for today. ये थी हमारी आज की class. I hope you enjoyed this session. अब आपको पता है homework आपका, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होमवर्क दिया हुआ है. यू गाइज जस्ट हैव टू कंप्लीट द होमवर्क एंड शेयर योर स्कोर्स विद मी. ऑल द बेस्ट एवरीवन, कीप स्टडिंग. क्लास के बाद रिवीजन करना बिल्कुल मत भूलना.